नमस्कार, आप देख रहे हैं देवनागरी इंडिया न्यूज। म्यूचुअल एंड रिस्पांस ग्रुप के सदस्यों द्वारा संयुक्त ऑफ साइड मॉक ड्रिल का आयोजन। म्यूचुअल एंड रिस्पांस ग्रुप, जिसके सदस्य इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड, हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड, गुजरात गैस लिमिटेड, GSPL इंडिया गैसनेट लिमिटेड है, के द्वारा आज दिनांक 21 मार्च 2023 को लेवल 3 का संयुक्त ऑफ साइट मॉक ड्रिल का आयोजन किया गया। आयोजित किए गए मॉक ड्रिल का परिदृश्य इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की कोयली सांगानेर पाइपलाइन से अनधिकृत खुदाई के दौरान पेट्रोलियम पदार्थ रिसाव एवं उसके बाद पाइपलाइन में आग लगना था। DGR गाइड्स ने आबू रोड कंट्रोल रूम को यह सूचित किया कि कोयली सांगानेर पाइपलाइन चेंज संख्या 232.800 किलोमीटर, लोकेशन अल्ट्राटेक चौराहा, पिंडवाड़ा के पास इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की कोयली सांगानेर पाइपलाइन से पेट्रोलियम पदार्थ का रिसाव हो रहा है। रिसाव की सूचना प्राप्त होने के बाद इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड के मेन लाइन विभाग के अधिकारी लोकेशन पर पहुंचे और एरिया को टेप लगाकर आइसोलेट किया तथा कंट्रोल रूम को अनुरक्षण टीम भेजने के लिए सूचित किया। अनुरक्षण टीम के सदस्य लोकेशन पर पहुंचे एवं लीक को बंद करने के लिए क्लैंप लगाना चालू किया। इसी बीच पास के खड्डे में आग लग गई, जिसे बुझाने की कोशिश DCP अग्निशामक यंत्र के द्वारा की गई, पर आग बड़ी होने के कारण वह बुझ ही नहीं पाई। यह सूचना तुरंत कंट्रोल रूम को दिया गया। इस दौरान अनुरक्षण टीम का एक सदस्य घायल हो गया था, जिसे उपचार की आवश्यकता थी। कमल कुमार, उप महाप्रबंधक इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड आबू रोड ने यह सूचना तुरंत जिला आपदा केंद्र सिरोही, पुलिस कंट्रोल रूम सिरोही एवं म्यूचुअल एंड रिस्पांस ग्रुप के अन्य सदस्यों को दिया। बचाव दल के सदस्य लोकेशन पर पहुंचे और घायल सदस्यों को प्राथमिक उपचार दिया तथा आगे के उपचार के लिए अस्पताल लेकर गए। फायर फाइटिंग टीम के सदस्य लोकेशन पर पहुंचे एवं फायर टेंडर की सहायता से फायर फाइटिंग किया और लगभग 10 मिनट के पश्चात आग पर काबू पाया गया। पिंडवाड़ा थाना अधिकारी चंपाराम एवं उनकी टीम भी लोकेशन पर पहुंची एवं भीड़ और यातायात कंट्रोल करने में सहयोग किया। इस अवसर पर हसमुख उपखंड अधिकारी पिंडवाड़ा, जेठू सिंह करनोत, उप पुलिस अधीक्षक पिंडवाड़ा, शकमल कुमार, उप महाप्रबंधक इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड, हीरालाल, गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड, अनिल प्रजापति, तकनीकी प्रबंधक गुजरात गैस, नीलेश तन्ना, GIGL और शहबाज, प्लांट इंचार्ज हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड और अन्य सदस्य भी मौजूद रहे। शहंसमुख उप खंड अधिकारी पिंडवाड़ा ने म्यूचुअल एंड रिस्पांस ग्रुप के सदस्यों द्वारा आयोजित इस मॉक ड्रिल की प्रशंसा की तथा इसी तरह का रिस्पांस वास्तविक आपदा स्थिति में भी करने का उम्मीद बताया। जेठू सिंह करनोत, उप पुलिस अधीक्षक पिंडवाड़ा ने सभी सदस्यों के प्रयासों की सराहना की तथा यह सुझाव दिया कि इस तरह के मॉक ड्रिल को दूर दराज के लोकेशन पर भी किया जाना चाहिए। मॉक ड्रिल के बाद पाइपलाइन की सुरक्षा संबंधित बिंदुओं के बारे में उपस्थित ग्रामीणों को जानकारी दिया गया। कमल कुमार, उप महाप्रबंधक इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड आबू रोड ने बताया कि किसी भी प्रकार की असामान्य गतिविधि की सूचना तुरंत आबू रोड कंट्रोल रूम या टोल फ्री नंबर पर दें। इसके साथ साथ यह भी बताया गया कि किसी भी असामान्य गतिविधि की सूचना देने वाले व्यक्ति का नाम गोपनीय रखा जाता है तथा इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से पुरस्कार भी दिया जाता है। देवनागरी इंडिया न्यूज से जुड़ने के लिए धन्यवाद।